दोस्तों ये बूढ़ी माँ के पास मार्क्स लेने के पैसे नहीं थे। जैसे ये घमंडी लड़का आता है कागज का मार्क्स तोड़ देता है, बूढ़ी माँ बहुत ज्यादा नाराज हो जाती है। जैसे ही बूढ़ी माँ की लड़की देखती है जो जंगल में जाती है, एक लकड़ी का टुकड़ा लेती है, उस पर ड्राइंग बनाने लग जाती है। जब ले लड़की अपने प्यारों हाथों से ड्राइंग बना रही है, आप लोग वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब कर दो। क्या दोस्तों आपको लगता है लकड़ी का मार्क्स बन पाएगा? और बहुत मेहनत करने के बाद लड़की मार्क्स बना देती है। जैसे ही दादी की माँ के पास ले जाती है, मार्क्स देखती है तो बहुत ज्यादा खुश होने लगती है।